हेलो दोस्तों। तो आज जो पपीज होने वाले हैं वो है फुल लॉन्ग कोट फुल जेड ब्लैक जर्मन शेपर्ड पपीज। फादर सर्बिया इंपोर्ट और इंडियन चैंपियन है और जो मदर है वो भी चैंपियन लाइन की है। गाइस, आज आपको मेल एंड फीमेल बोथ अवेलेबल हो जाएंगे विथ ऑल राजस्थान फ्री डिलीवरी। सो अभी कॉल करें 8502998572। Like and subscribe for more.